हो चुकी है और अभी हम जा रहे हैं रात को वीडियो बनाने के लिए स्काई शॉट की। तो हो रहे हैं हमारे हैकर साहब, देखो कैसी हरकतें कर रहे हैं उल्टी सीधी। महादेव महादेव। तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर एक बहुत तड़कता भड़कता हमारे दिमाग के अंदर आइडिया है। आइडिया ये है कि हम क्या करने वाले हैं, इस 4x4 रानी को तोप बनाने वाले हैं, एक मशीन गन। तो गाइस उसके लिए हमारे पास काफी सिंपल आइडिया है। मैं इसे खोलता हूँ, आपको दिखाता हूँ। देखो ये देखो हमारे पास है 100 वाला। जी गाइस इसके अंदर है 100 स्काई शॉट जो कि एक साथ चलेंगे। तो आइडिया ये है कि हम क्या करेंगे, हम सिंपली इन स्काई शॉट को गाड़ी के ऊपर बांध देंगे, फिर गाड़ी को चलाएंगे और स्काई शॉट कैसे ऊपर नहीं बल्कि ऐसे आड़ा रखेंगे, जिस तरीके से जैसे कि मतलब कि यार गोलियां चल रही हो, सामने दुश्मन हो, और फिर अपन क्या करेंगे, इस गाड़ी को भी चलाएंगे, स्काई शॉट को भी चलाएंगे और फिर देखते हैं कि इस वीडियो के अंदर कितना